हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक ऐसी होम रेमेडी बताऊंगी जो बच्चों का कलर फेयर करती है, उनकी इम्यूनिटी पावर बढ़ाती है। जैसे कि सभी जानते हैं कि बच्चों को जल्दी जल्दी कोल्ड, फीवर या फिर कफ बनता रहता है। अगर आप इस रेमेडी को करते हैं और बच्चे को अगर कोल्ड और फीवर की प्रॉब्लम है तो वो भी ठीक हो जाएगी, और अगर नहीं है तो जैसे कि अभी विंटर्स आने वाली है तो बच्चे को पूरी सर्दी, कोल्ड और कफ नहीं होगा अगर आप इसे रेगुलर बच्चे को देते हैं तो। अभी 15-20 दिन के बाद दिवाली आने वाली है और दिवाली के आसपास मौसम थोड़ा ठंडा हो जाता है। बड़ों के लिए थोड़ा चेंज होता है, लेकिन बच्चों के लिए मौसम एकदम से अचानक बहुत ज़्यादा चेंज हो जाता है और उनके लिए एक तरह से ठंड आ जाती है। तो ऐसे में आप इस रेमेडी को अभी से स्टार्ट कर सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए आप वीडियो में जैसे कि देख सकते हैं मैंने ली है यहाँ पर MDH की केसर। जी हाँ, ये थोड़ी महंगी आती है लेकिन इसके बेनिफिट इतने सारे हैं कि आपको ये महंगी नहीं नज़र आएगी। ये मैंने लास्ट ईयर परचेज की थी और मेरी इस साल भी ये खूब आराम से चल जाएगी। तो मैंने यहाँ पर लिया MDH की केसर। आप किसी भी ब्रांड की या आपके लोकल मार्केट में जो भी मिले आप वो परचेज कर सकते हैं। आपको बस करना इतना है कि इसका एक बाल जिस तरह की आप वीडियो में देख रहे हैं इतना लेना है और उसको दूध में या पानी में भिगो कर रख देना है। दूध में पानी में भिगोने के लिए मैं इसलिए बोल रही हूँ कि अगर आप जब बच्चे का दूध बनाते हैं उस टाइम इसको ऐड करेंगे तो आपको दूध काफ़ी बॉयल करना पड़ेगा जिससे वो थिक हो जाए। थिक दूध बच्चों को अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पाता है, इसलिए हम इसे पानी या दूध में पहले थोड़ी देर के लिए भिगो देंगे। अगर हम इसे पानी में भिगोते हैं तो इसका अर्क पानी में आने में 30 से 40 मिनट लगते हैं, जबकि दूध में ये 2 से 3 घंटे लेता है। हालाँकि 30-40 मिनट में भी ये थोड़ा पीला हो जाता है। मैंने वीडियो में केसर को पानी और दूध दोनों में भिगो कर दिखाया। आप किसी एक चीज़ में भिगो सकते हैं और जब बच्चे का दूध गर्म करें तो उसे एक पतीले में सबसे पहले ले ले जितना आपको बच्चे का दूध बनाना है। उसके बाद जो आपने केसर का अर्क तैयार किया है उसमें मिक्स कर दे। इसके के बाद उसमें जितनी आपको इसमें शुगर या जो भी डालना है मीठे के लिए वो डाल सकते हैं। और उसके बाद जब दूध गर्म हो जाए तो उसे गिलास में इस तरह से उसे उछाल लेना है। बच्चे का दूध जब भी बनाए तो कम से कम 2 से 3 बार जरूर उछाले। दूध को उछालने से वो हल्का हो जाता है और उसकी बेनिफिट भी बढ़ जाते हैं। और थोड़ा सा गर्म दूध बच्चे को पीने को दें। इसे आप बच्चा जब सोए उस टाइम रात को दे सकते हैं, या फिर अगर बच्चा मिडनाइट में भी दूध पीता है तो 2 से 4 जो कि कफ का टाइम होता है, अगर उस टाइम पर देते हैं तो इसके बेनिफिट 100% मिलते हैं। अगर बच्चे की एज 1 साल से कम है तो आपको बच्चे को इसमें से आधा अर्क ही देना है। इसके लिए बेटर है कि आप केसर के बाल को पानी में भिगो के उसका अर्क तैयार कर ले और आधा एक दिन और आधा दूसरे दिन दे दें। केसर काफ़ी गर्म होती है इसलिए बच्चों को स्पेशली इसको सर्दियों में ही देना है। लेकिन अगर आपके बच्चे का कोल्ड और कफ हो गया है और बरसात का मौसम है जबकि काफ़ी बारिश होने के बाद ठंड सी पड़ गई है तो उस समय भी आप केसर को अपने बच्चे को दे सकते हैं, लेकिन उसमें रेगुलर न देकर ऑल्टरनेटिव डेज पर ही दे। ये रेमेडी बहुत ही इफ़ेक्टिव है और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बस आपको केवल इस बात का ध्यान रखना है कि आपके बच्चे के शरीर की तासीर अगर गर्म है या फिर उसको कोई स्किन इन्फेक्शन है तो केवल डॉक्टर से कंसल्ट करके ही केसर आप उसको दें। अगर आपका बच्चा नॉर्मल है, उसे कोई भी स्किन प्रॉब्लम नहीं है तो आप इसे बिना झिझक के दे सकते हैं। ऐसा मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि केसर की तासीर काफ़ी गर्म होती है और अगर बच्चे में पहले से ही कोई स्किन प्रॉब्लम है तो उसे गर्म चीज़ें नुकसान दे सकती है। इसलिए आप केवल डॉक्टर की सलाह से ही उस कंडीशन में दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।